Hello students, how are you? I hope you are all fine, healthy, safe at home. Welcome to online LKG English class from LPM Public School, Gola Bazar, Gorakhpur. I am Neha, your subject teacher of English. Student, open your CW copy, English page and first write date. Student, today's date 4 month 2 years 2021. Okay student, in the previous video class learn and write vowel sound of a e. Okay, but in today class we are going to read and write vowel sound of I. Clear student? vowels कितने होते हैं? 5. A E I O U, जिसमें से हमने ए और ई राइट कर चुके हैं. आज हम लिखेंगे आई का. क्लियर? तो आप लोग CW अपनी कॉपी ओपन करेंगे और डेट राइट करने के बाद हेडिंग राइट करेंगे. WRITE राइट. VOWEL वोवेल. Sound SOUND sound, vowel sound of I. इसी तरह से आप लोग भी हेडिंग राइट कर लेंगे. तो बच्चों, आपने ए और ई में ए और ई का तो आपने राइट भी कर लिया होगा और आप लोग रीड भी किए होंगे इंग्लिश लीडर बुक से. तो आज हम लोग आई का राइट करेंगे और रीड भी करेंगे. क्लियर? तो फर्स्ट हमारा साउंड क्या है? इव साउंड. क्या है? इव साउंड. तो यहाँ हम लिखेंगे इव साउंड. SOUND इव साउंड. आई का फोनिक साउंड ई, बी का फोनिक साउंड ब. क्या हो गया? इव साउंड. इव साउंड में राइट करेंगे BIB बीब. BIB बीब. आप लोग के इंग्लिश लीडर बुक में पेज नंबर 22 एंड 23 में वॉवेल साउंड ऑफ आई दिया हुआ है. आप बुक ओपन कर लेंगे और राइट करने के बाद रीड करेंगे. ओके, तो बीब हमने राइट कर लिया. बीब. नेक्स्ट हमारा है नीब. NIB नीब. रीब. RIB रीब. हमें बस 3 ही लिखना है. इब साउंड में बीब, नीब, रीब. ओके, अब हमारा नेक्स्ट साउंड क्या है? इड साउंड. ID इड साउंड. SOUND. इड साउंड में राइट करेंगे HID हिड, LID लीड, KID किड. क्लियर? इड साउंड, हिड, लिड, किड. अब अगला साउंड हमारा है इग साउंड. SOUND इग साउंड. बिग. BIG बिग. FIG फिग. हमें स्मॉल लेटर ही राइट करना है. ओके, WIG विग. क्लियर? नेक्स्ट है हमारा इन साउंड. इन साउंड. SOUND. इन साउंड में राइट करेंगे PIN पिन. सॉरी, PIN पिन. WIN विन. BIN विन. ये इन साउंड है. इन साउंड में पिन, विन, विन. क्लियर? अब है इप साउंड. इप साउंड. SOUND इप साउंड. आप भी सेम इसी तरह से राइट करेंगे. क्लियर? इप साउंड में राइट करेंगे LIP लीप,
ZIP जीप, DIP डीप। अब हमारा लास्ट साउंड क्या है? L साउंड। L साउंड में लिखेंगे HILL हिल, FILL फिल, DRILL ड्रिल। ये हमारे वॉवेल साउंड ऑफ आई कंप्लीट हुए। सेम आपको इसी तरह से राइट करना है। आइए एक बार हम लोग रीड कर लेते हैं। वॉवेल साउंड ऑफ आई: इब साउंड, बिब, निब, रिब। इड साउंड: हिड, लिड, किड। इग साउंड: बिग, फिग, विग। इन साउंड: पिन, विन, विन। इप साउंड: लिप, जिप, ड्रिप। इल साउंड: हिल, फिल, ड्रिल। Clear? Understand? Good. So student, learn and write vowel sound of I in your SW copy at home. Okay, thank you.